मेरा नाम तो तोता है, लेकिन पता नहीं सब मिट्ठू मिट्ठू बोलते रहते हैं। और पोपट भी तो बोलते हैं तेरे को लोग। मैं तो नाम का ही नेशनल बर्ड हूँ, इज्जत तो मेरी है नहीं। ये तो बस दूसरों की छतों पर ही नाचते रहते हैं। मम्मी, लगता है कोई घर आने वाला है। कौवा काव काव कर रहा है। बे भूख लग रही है, भूख, इसलिए काऊ काऊ कर रहा हूँ। और पोपट, क्या हाल है? बे तेरा बाप होगा पोपट। चमन, आज कौवा बिरयानी लेकर आया हूँ।